आज मैं तुमको सिखाऊंगा कि मालिक को नौकर कैसे ये बनाया क्या जाता है। मीटिंग है कर रहा है बिल्लू? हैं? इधर आओ। हाँ बताइए। हम इसको इतनी मारे। जरूरी चीज बता रहे हैं तुमको और तुम साले लेटे जा रहे हो। आ जाइए, अंदर आ जाइए। बड़ी खुशी हुई कि आप मालिक घर ने आए। किसको अंदर आइए, बुलाया? अंदर आइए। कौन है भैया मालिक? ये बिल्लियों के बहुत बड़े सप्लायर हैं, बिल्लियां बेचते हैं ये। अच्छा अच्छा, यही हम सप्लायर। लोगों के भाई बहन को अलग करते हैं। अभी इसकी माँ बहन करता हूँ। बहुत बड़े सप्लायर अब हो गए बिल्लू बिल्ली इसको के। मारेगा। तैयार हो जाओ। नहीं बिल्लू, नहीं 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 नहीं। बहुत मारेगा गुस्से में हूँ मारेगा, मैं, मारूंगा जरूर इसको। जरूर मेहमान है मारेगा। वो, मेहमान है। मेहमान होंगे तुम्हारे। ये लो तमाचा खाओ। बड़े आए ये लो सप्लायर तमाचा बनने।